इस वीडियो में आज हम इंडोर एसी का जो CFM रबर बूस्ट होता है उसको किस तरह चेंज किया जाता है वो आज हम देखेंगे। तो सबसे पहले जानेंगे इसका खोलने का तरीका और लगाने का तरीका, मतलब किस तरह इसको ओपन किया जाता है। तो सबसे पहले नीचे देखिए 3 स्क्रू का जगह है और स्क्रू का जो जगह है उसको 3 उसका कवर असेंबल से उसको ढका हुआ है। तो सबसे पहले स्क्रू का 3 कवर उसको ओपन करेंगे और एक एक करके खोलेंगे। तो राइट साइड से शुरू करते हैं। राइट साइड का पहला स्क्रू इसको ओपन करेंगे। इसका उसका जो ऊपर का जो असेंबल है, मतलब कवर का ढका हुआ है, और उसको निकाल दिया हूँ तो 3 स्क्रू इजी तरह से दिख जाएगा। हर कंपनी का सेम ही प्रोसेस होता है, कोई की कंपनी का मॉडल अलग होता है और देखने में थोड़ा अलग होता है, लेकिन सिस्टम सेम ही होता है। 3 स्क्रू खोलने के बाद ऊपर का जो टॉप फ्रंट ग्रिल है उसको ऊपर उठाएंगे तो सेंटर में एक स्क्रू दिखाएंगे। ये पैनासोनिक मॉडल का है, मतलब टॉप मॉडल का है। तो इस पर जो CFM रबर बूस्ट होता है वो चेंज करेंगे किस तरह, वो सही से पता चल जाएगा। उसके बाद टर्मिनल जो कवर है उसको ओपन करना पड़ेगा, क्योंकि डिस्प्ले PCB और बाकी जो असेंबल है उसको ओपन करने के लिए टर्मिनल कवर नहीं खोलेंगे तो कवर खोलने के बाद और निकलना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इसका जो डिस्प्ले वायर है वो टूट जाने का संभावना होगा। जब टर्मिनल असेंबल उसको ओपन कर देंगे तब ऊपर का जो ग्रिल है इसको नीचे से ऊपर तरफ खींच के बाहर करेंगे तो ऑटोमेटिक बाहर आ जाएगा। फिर टर्मिनल कवर का जो जगह है वहाँ से डिस्प्ले को पास कर देंगे। तो देखिए डिस्प्ले बॉडी के साथ ही रह गया है, खाली ऊपर का कवर बाहर आ गया है। अभी हम लोग यहाँ पे देखिए इसका जो कॉयल है और नीचे का जो पानी का जो ट्रे है वो दिख रहा है, बाकी जो असेंबल है वो दिख रहा है। लेफ्ट साइड का नैनोजी का जो सिस्टम है नैनोजी का, उस असेंबल को अलग करेंगे और इसका जितना भी वायर है जहाँ से वायर लगा हुआ है वो ध्यान रखेंगे, क्योंकि इसको हम लोग फिटिंग करना होता है। तो बाद में फिटिंग करने के टाइम ये सही से जगह पे नहीं बैठेगा तो ऊपर का कॉयल मतलब कवर लगाना मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ पे अब देखिए इसका जो पानी का ट्रे है वो निकाल दिया हूँ। अभी कॉयल का जो सपोर्ट लेफ़्ट साइड पे जो CFM रबर बूस्ट जिस तरह होता है उस तरह एक सपोर्ट स्क्रू है उसको ओपन करेंगे। तो ओपन करने के बाद इसको कॉयल को ऊपर तरफ खींच थोड़ा सा पुश करेंगे तो कॉयल बाहर आएगा। तो इसको थोड़ा ऊपर करते हैं और नैनोजी टेक्नोलॉजी वाला को थोड़ा पकड़ के रखना पड़ेगा। तो इसको ऊपर किया हूँ। अभी देखिए इसका जो CFM रबर वाला ये निकल आया है। अब नया वाला जो रबर बूस्ट है, मतलब CFM वाला, तो वो उसको लगाने के बाद एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा। यहाँ पे बॉडी के साथ बेस ट्रे में जो CFM रबर बूस्ट का जो थ्रेड बना हुआ है, मतलब स्पेसिफिक जो जगह बना हुआ है वो जगह पे सही से बैठना चाहिए। जिस तरह देखिए यहाँ पे जो खाँच बना हुआ है छोटा छोटा, वो खाँच पे बैठना चाहिए, नहीं तो क्या होगा ब्लोअर हिलेगा और रबर जल्दी ख़राब हो जाएगा। ये लगाने के बाद कॉयल को आप नीचे तरफ दबा के उसको पुश करेंगे तो ये लग जाएगा। फिर इसको सपोर्ट स्क्रू लगा देंगे। उसके बाद इसका ड्रेनेज ट्रे लगाएंगे। तो ड्रेनेज ट्रे के साथ इसको नैनोजी वाला जो वायर है जो जिस तरह लगा हुआ था उसको उसी तरह उसको फिटिंग करेंगे। तो पहले ड्रेनेज ट्रे को बिठा देते हैं। ड्रेनेज ट्रे बिठाने के बाद ड्रेनेज ट्रे का नीचे का जहाँ से 3 स्क्रू खोला था वो जगह ट्रे का वो सही से बैठा है कि नहीं वो भी देख लेंगे। और ये नैनोजी टेक्नोलॉजी वाला जो असेंबल है उसको भी सही से बिठा देंगे। उसके बाद वायर पहले बोला था कि इसको ध्यान रखना पड़ेगा कैसे लगा हुआ था, क्योंकि ये सही से जगह पे नहीं बैठेगा, थोड़ा सा ऊपर रह जाएगा मतलब लॉक से, तो आपको ऊपर का ग्रिल लगाना बहुत ही मुश्किल होगा। अभी जैसे ट्रे बैठ गया है, अभी इसका स्क्रू का जो तीनों जगह है वो लॉक के सही जगह पे होना चाहिए, नहीं तो क्या होगा स्क्रू लगाने का टाइम वो जगह टूट भी सकता है और ऊपर का ग्रिल बैठेगा नहीं, बाद में ये मशीन में पानी गिरने का प्रॉब्लम होगा। तो तीनों जगह पे स्क्रू का तीनों जो लॉक है, मतलब ड्रेनेज ट्रे रखने का जगह है वो जगह सही पे बैठ गया है। अभी हम लोग ऊपर का कवर इसको फिटिंग करेंगे। तो ऊपर का कवर फिटिंग करने के लिए टर्मिनल कवर का जो गैप है वहाँ से डिस्प्ले PCB को बाहर कर लेंगे, मतलब बाहर तरफ ले लेंगे। फिर कवर को ऊपर का जो लॉक है उसको पहले लगा देंगे और नीचे तरफ पुश करेंगे तो ये इसका जो जगह है उस जगह पे ये बैठ जाएगा। तो ऊपर का लॉक लगा दिया हूँ, थोड़ा दबा के रखेंगे कि लगा के नहीं देख लेंगे एक बार, और नहीं लगाए तो भी ठीक से लगा देंगे। फिर उसके बाद नीचे वाला जो
3 स्क्रू खोला था वहाँ पे ड्रेनेज ट्रे का जो लॉक है वो जगह से सही से बैठा है कि नहीं वो देख लेंगे। वो बिठाने के बाद चारों तरफ का जो जॉइंट है मतलब बेस ट्रे और ऊपर का कवर है वो सही गैप जो है वो सही है कि नहीं, वो भी उससे भी आपको पता लग जाएगा कि ऊपर का ग्रिल सही तरह से बैठ गया है। अब हम लोग स्क्रू को स्क्रू ड्राइवर से एक एक करके उसको टाइट कर देंगे। नीचे का 3 स्क्रू है और ऊपर का जो फ्रंट ग्रिल है, ग्रिल के बीच में एक है और टर्मिनल कवर के पास है। तो 3 स्क्रू लगाने के बाद उसका जो कवर असेंबल है उसको हम लोग पुश कर देंगे तो लग जाएगा। तो उसके बाद सेंटर वाला जो स्क्रू है उसको लगाएंगे। फिर हम लोग टर्मिनल जो कवर है उसके साथ डिस्प्ले और बाकी जो असेंबल है उसको भी सही जगह पे फिटिंग करेंगे। डिस्प्ले का भी एक स्क्रू होता है क्योंकि सामने तरफ 2 लॉक होता है, लॉक के साथ पुश होता है और पीछे वाला स्क्रू होता है। तो इस डिस्प्ले को भी लगा देंगे। उसके बाद ABS असेंबल भी लगा देते हैं इस पर और उसके बाद हम लोग इसका टर्मिनल जो कवर है उसको लगा देंगे। मतलब आपका CFM जो रबर बूस है कभी उसको चेंज करना होता है तो इस तरह उसको खोल के आप इजी तरीके से साइड पे ये काम कर सकते हैं। तो हम लोगों का टर्मिनल कवर भी लग गया है। अभी इसका जो फिल्टर है दोनों साइड का एक बार देख लेंगे कौन सा साइड फिल्टर बिठाना चाहिए, मतलब सही लेफ़्ट और राइट, और दोनों को सही जगह पे बिठा के ऊपर का जो कवर है उसको बिठा देंगे। तो देखिए ये लग गया है। इस तरह ये फिटिंग